मिस्टर शिवम जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। मिस्टर शिवम जी, आपको किसी ने दिल से याद किया है, प्लीज पिक अप द फोन। हेलो दोस्तों, अगर आपको भी अपने नाम की ऐसी ही मज़ेदार रिंगटोन बनवानी है तो अपना नाम कमेंट करें, वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हम जब भी आपके नाम की रिंगटोन बनाएं तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और वीडियो को अपने दोस्तों के पास शेयर जरूर करें। धन्यवाद।